Hello everybody, welcome to Civil Step. So in our lecture series of Sthapna, we are discussing a subject of art and culture. So art and culture is very important, especially for the UPSC prelims. That's why we have started this lecture series, jisme we discuss previous year questions starting from 1995 to 2018. So art and culture ka already hum ek topic cover kar chuke hain, that is architecture, jisme humne do lectures ko cover kiya hai. First lecture is about temple architecture and second lecture mein we have discussed all the other architectures like monasteries, caves, sculptures. So today we are going to start another topic, that is literature. Literature again very important topic for the art and culture and for the UPSC prelims as well, because lot of questions come from this topic. But before starting this lecture, I must tell you that you guys should see the how to prepare art and culture video. I have made that video. Usme I have shown you all the trends aur kis type ke question jo hai UPSC poochti hai aur kaun kaun se dimensions aapko cover karne hai in the art and culture. All right, so now let's start the video, that is literature. So the first question is, which one of the following text of ancient India allows divorce to a wife deserted by her husband? So this question came in the UPSC prelims of 1996 aur isme pucha gaya hai ki inme se kaun se ancient Indian text mein allow karta hai wives to have divorce, jisko uske husband ne desert kar diya hai ya fir abandon kar diya hai. So hamare paas options hain Kama Sutra, second Manav Dharma Shastra, third Sukra Niti Sar and fourth is Arth Shastra. To is question ka aap answer aap tabhi kar payenge jab aapko ye pata hoga ki ye jo sare hamare paas documents diye hain, sare texts jo hain diye hain, inki theme kya hai, in sare documents ke andar kya kya given hai, usi ke according hum iska answer de sakte hain. So iska answer hai option D, that is Arth Shastra. So Arth Shastra is very famous, we all know about that. It was written by Kautilya aur Chanakya aur isme जो मौर्यन एम्पायर है उस टाइम की सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल अफेयर्स के बारे में इसमें मेंशन है और इसी में ही मेंशन है कि वाइफ्स कैन गेट डाइवोर्स इफ शी इज डेजर्टेड बाय हर हस्बैंड. नाउ लेट्स नो मोर अबाउट दिस डॉक्यूमेंट्स. So first is Kama Sutra. So it's an ancient Sanskrit text and it was written by Vatsyayan. So ye aapko dhyan rakhna hai ki kisi bhi particular text ka writer kaun hai, author kaun hai, and another important dimension is ki wo kis language mein wo book likhi gayi hai. So Kama Sutra is a Sanskrit text and it is a book about sexuality, eroticism and the emotional fulfillment in life. Next is Manav Dharma Shastra. So Dharma Shastra again is a genus of Sanskrit text aur isme kya discuss kiya gaya hai, Hinduism on Dharma. So Dharma Shastra ki jo book hai wo ancient law books hain Hindus ki, yani jo bhi Hindus hain unko kya kya laws follow karne hain, kya kya unko principles follow karne hain, duties and righteous conduct for the followers of the Hindu faith. और यहाँ पर सोशल और रिलीजियस कोड ऑफ कंडक्ट को भी डिस्कस किया है हिंदूज़ का, और जो हिंदू मोनार्क्स जो थे वो इन्फोर्स करते थे अपना जो भी किंगडम होती थी वहाँ पर एज अ लॉ मानव धर्मशास्त्र को. उसके बाद नेक्स्ट है शुक्र नीतिसार. सो शुक्र नीतिसार इज द नेम ऑफ अ वर्क ऑन एथिक्स बाय शुक्राचार्य. सो शुक्राचार्य ने जो एथिक्स पर अपनी बुक लिखी है दैट इज कॉल्ड शुक्र नीतिसार. और इसमें क्या है, नेम से ही हमें पता चलता है, नेम ही रिफ्लेक्ट करता है कि इसमें जो लॉज हैं उनके बारे में बताया गया है. सो इसमें फोर चैप्टर्स हैं जिनको इलेबोरेट किया गया है, वो हैं राज्य कर्थ काथन फर्स्ट है जिसमें कि किंग की ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में बात की है. उसके बाद नेक्स्ट है युवराज दी कर्त्य कथन जिसमें कि रॉयल प्रिंस जो होते थे उनकी ड्यूटीज़ के बारे में डिस्कशन है. एंड थर्ड है साधारण नीति शास्त्र कथन, तो यानी जो नॉर्मल लोग होते थे, नॉर्मल पीपल जो होते थे उनके पॉलिटिकल और मोरल स्टैंडर्ड्स को इसमें डिफाइन किया गया है. और नेक्स्ट है मिश्र पराकरण कथन जिसमें कि मिक्स टाइप का चैप्टर है, यानी इनके अलावा और जो भी लॉज हैं उनको उसमें डिस्कस किया गया है. लास्ट बुक है अर्थशास्त्र जो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था. इट्स एन एंशियंट इंडियन ट्रीटीज ऑन स्टेटक्राफ्ट, इकोनॉमिक पॉलिसी एंड मिलिट्री स्ट्रैटेजीज एंड इट हैज़ बीन रिटेन इन संस्कृत. और कौटिल्य जिनको चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है, ही इज क्रेडिटेड टू बी द ऑथर ऑफ दिस टेक्स्ट.
एंड इस टेक्स्ट में क्या है, मैरिज और कंसेंट लॉज की भी बात की गई है, जो कि बुक 3 और 4 जो है अर्थशास्त्र की, उसमें मैरिज और कंसेंट लॉज के बारे में बात की गई है, जो हमसे इस क्वेश्चन में पूछा गया था। और जो चैप्टर 2 है बुक 3 का, उसमें 8 टाइप की मैरिजेस को रेकग्नाइज किया गया है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि 8 टाइप की मैरिजेस जो हैं वो कौन सी बुक में उनके बारे में मेंशन है, तो इट इज अर्थशास्त्र। ऑल राइट, सो गाइज, दीज टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन यू हैव टू रिमेंबर अबाउट द बुक्स, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिस क्वेश्चन केम इन द प्रीलिम्स ऑफ 1997 और इसमें क्वेश्चन है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग पेयर्स ऑफ कंपोजर्स इन डिफरेंट लैंग्वेजेस एंड देयर वर्क्स ऑन द महाभारत थीम इज करेक्टली मैच्ड। तो यहाँ पर जो महाभारत थीम पर बहुत सारी लैंग्वेजेस में जो है बुक लिखी गई हैं और वो ही यहाँ पर गिवन है और हमें बताना है कि उनमें से कौन सी करेक्टली मैच्ड हैं। सो फर्स्ट है सरला दास बंगाली, सेकेंड है काशीराम ओडिया, थर्ड है टिक्कन मराठी एंड फोर्थ है पंपा कन्नड़। सो जो हम बुक है थीम ऑन एंशियंट टेक्स्ट, आई थिंक थीम ऑन इंडियन टेक्स्ट और एंशियंट टेक्स्ट, जो 12th क्लास की बुक है, उसमें क्लियरली मैंशनड है कि महाभारत जो है वो सिर्फ संस्कृत पर आके ही नहीं रुक गई थी, उसको बहुत सारी डिफरेंट लैंग्वेजेस में भी लिखा गया है। सो उसी को ही जो है यूपीएससी जो है वो आपसे एक्सपेक्ट करती है कि एनसीईआरटीज में जो वो लाइन मेंशन है तो वहीं से ही आप सोचें कि महाभारत जो है संस्कृत के अलावा किन किन लैंग्वेजेस में लिखी गई है। सो उसी से ही डिराइव्ड है ये वाला क्वेश्चन। मैं ये सब इन्फॉर्मेशन आपको इसलिए दे रही हूँ सो दैट आपके दिमाग में जो है अप्रोच क्लियर हो जाए कि आपको किस तरीके से पढ़ना है और क्या क्या पढ़ना है। तो एनसीईआरटीज में जो भी मेंशन है वो सब आपको याद होना चाहिए, वो सब इम्पॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उसी से ही यूपीएससी जो है ज़्यादातर क्वेश्चन पूछती है। सो महाभारत डिफरेंट लैंग्वेजेस में लिखी गई है ऐसा एनसीईआरटी में मेंशन है, दैट्स वाई उसी से ही क्वेश्चन पूछ लिया गया है। सो इनमें से जो करेक्टली नेक्स्ट पेयर है वो है पंपा कन्नड़। ऑल राइट, सो पंपा जो एंशियंट राइटर थे, आदि कवि पंपा के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने कन्नड़ में जो है महाभारत लिखी है, दैट्स व्हाई दिस इज करेक्ट। नाउ लेट्स नो मोर अबाउट द अदर ऑप्शंस। सो सरला दास जो है वो उड़िया महाभारत लिखी है उन्होंने, ये आपको ध्यान देना है, यूपीएससी ने यहीं पे आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की है कि नेम सही है, इन सभी ने महाभारत थीम पर लिखी हैं बुक्स, लेकिन उसमें लैंग्वेज का डिफरेंस है। सो सरला दास जो है वो उड़िया में लिखी है, काशी रामदास जो है वो बंगाली में महाभारत लिखी है, टिक्कण जो है उन्होंने तेलुगु में महाभारत लिखी है, और पंपा जो सही आंसर था उनकी उन्होंने कन्नड़ में महाभारत लिखी है और उसका नाम है विक्रम अर्जुन विजय। सो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला टेक्स्ट कि कन्नड़ में महाभारत को विक्रम अर्जुन विजय बोला जाता है, ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब हम जानते हैं महाभारत के बारे में, तो दो मेजर संस्कृत एपिक जो है रामायण, उनमें से ही एक महाभारत भी है। रामायण एंड महाभारत टू मेजर संस्कृत एपिक्स हैं एंड इट नैरेट्स अ स्ट्रगल बिटवीन द टू ग्रुप ऑफ कजिन्स। तो कुरुक्षेत्र में वॉर हुई थी बिटवीन द कौरव्स एंड द पांडव्स, और जो महाभारत है उसकी ऑथरशिप की क्रेडिट दी जाती है वेद व्यास को, एंड इट इज़ द लॉन्गेस्ट एपिक पोएम नोन। तो ये भी इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि महाभारत इज़ द लॉन्गेस्ट एपिक पोएम एंड इट हैज़ बीन डिस्क्राइब्ड एज द लॉन्गेस्ट पोएम एवर रिटन। सो महाभारत जो है वो पूरी पोएम कंसिडर किया जाता है उसको, एंड इट इज़ द लॉन्गेस्ट पोएम एवर रिटन। नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड टू अ नेक्स्ट क्वेश्चन। सो अगेन ये वाला क्वेश्चन भी मैच द फॉलोइंग है, और इस क्वेश्चन में हमारे पास दो लिस्ट दी हुई हैं, एक तरफ जो है हमसे ऑथर्स का या पोएट्स जो है उनका नाम दिया हुआ है और दूसरी तरफ उनका वर्क का नाम दिया हुआ है। सो हमारे पास है वरा मिहिर, विशाखा दत्त, सूद्रक एंड बिल्हान, और दूसरी तरफ है प्रबंध चिंतामणि, मृच काटिकम, बृहद संहिता, देवी चंद्रगुप्तम एंड विक्रमंका देव चरित। तो इस तरीके से हमें इनको मैच करना है। सो हमारे पास सबसे पहला जो नाम दिया हुआ है वो दिया हुआ है वरा मिहिर का। सो वरा मिहिर जो थे उन्होंने लिखी है बृहद संहिता, उसके बाद विशाखा दत्त बहुत ज़्यादा फेमस हैं, इन्होंने लिखी है देवी चंद्रगुप्तम, उसके बाद शूद्रक जो हैं उन्होंने लिखी है मृच काटिकम,
ये बहुत ज़्यादा फेमस है अगेन. उसके बाद नेक्स्ट है बिल्हन, उन्होंने बुक लिखी है विक्रमंका देवचरित. तो ये जो हैं बहुत इम्पॉर्टेंट राइटर्स हैं, इसलिए इनसे क्वेश्चन पूछा गया है. इनके बारे में मेंशन है, जो हमारे पास नितिन सिंघानिया वाली बुक है उसमें क्लियरली मेंशन है इन सारे ऑथर्स के बारे में और इनके जो वर्क हैं उनके बारे में. सो ए इज़ मैच टू 3, बी इज़ मैच टू 4, सी इज़ मैच टू 2 एंड डी इज़ मैच टू 5. दैट्स वाई आर आंसर इज़ ऑप्शन बी. नाउ लेट्स नो मोर अबाउट द फेमस ऑथर्स एंड देयर वर्क्स. सो मोस्ट ऑफ द लिटरेचर जो है संस्कृत की, दैट हैज़ बीन डिवाइडेड इनटू वैदिक एंड क्लासिकल कैटेगरीज. तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि हम संस्कृत लिटरेचर के बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि अभी जो हमने क्वेश्चन देखा था उसमें सारे जो वर्क थे दोज वर ऑल इन संस्कृत. तो इसलिए मैं आपके साथ संस्कृत जो वर्क हैं कुछ फेमस उनके बारे में डिस्कशन करना चाहती हूँ, सो दैट आगे अगर क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से तो आप उसको ईजिली सॉल्व कर पाएँ. तो दो एपिक्स हैं संस्कृत में बहुत ज़्यादा फेमस, महाभारत एंड रामायण. एंड मोस्ट ऑफ़ दी जो संस्कृत लिटरेचर के रूल हैं वो लिखी गए हैं पाणिनी की जो बुक है अष्टाध्यायी में. ये आपको ध्यान रखना है कि संस्कृत ग्रामर की बुक है अष्टाध्यायी, विच वॉज रिटन बाय पाणिनी. अब हम देखेंगे कि जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट संस्कृत ड्रामास हैं वो हैं जो रूल्स हैं रिगार्डिंग परफॉर्मेंस, एक्टिंग, जेस्चर, स्टेज डायरेक्शन एंड इवन एक्टिंग. ये सब लिखा गया है नाट्य शास्त्र में, जो कि भारत नाम के राइटर ने लिखी थी 1 BC to 1 AD में. और भी मेजर ड्रामास हैं इस पीरियड के, वो हैं कालिदास जो बहुत फेमस राइटर हैं, उन्होंने लिखी थी मालविका अग्निमित्र, जो कि मालविका अ मेडन क्वीन थी एंड अग्निमित्र वो पुष्यमित्र शुंग के सन थे. उन दोनों की लव स्टोरी के बारे में इस बुक में लिखा गया है. उसके बाद नेक्स्ट बुक है विक्रमोर वसिया, दैट्स अ लव स्टोरी बिटवीन द विक्रम एंड दी उर्वशी. फिर नेक्स्ट है अभिज्ञान शकुंतला, और इसमें शकुंतला का रिकग्निशन किया गया है. तो ये तीन बुक्स जो हैं वो कालिदास ने लिखी हैं. देन शूद्रक इस क्वेश्चन में भी पूछा गया था, मृच कटिका नाम की बुक लिखी है, द लिटिल ड्रामा लिखा है द लिटिल क्ले कार्ट एंड दैट इज़ द लव अफेयर बिटवीन द यंग ब्राह्मिन चारुदत्त विद द वेल्थी कोटेसन. तो ये जो इनकी थीम्स हैं ये भी आपको थोड़ा ध्यान में रखनी है, क्योंकि कई बार ये बहुत ज़्यादा फेमस ड्रामास हैं तो इनकी थीम से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है. नेक्स्ट है विशाखा दत्त, बहुत ज़्यादा फेमस है. इन्होंने मुद्र राक्षस लिखा है, इट इज़ अ पॉलिटिकल ड्रामा एंड इट्स नैरेट एसेंट ऑफ किंग चंद्रगुप्त मौर्य टू पावर इन इंडिया. तो अगर ये पूछा जाता है कि किंग चंद्रगुप्त मौर्य पे कौन सा ड्रामा लिखा गया है, तो इट्स मुद्र राक्षस. एंड इन्होंने और भी एक फेमस बुक लिखी है जिसके बारे में क्वेश्चन भी पूछा गया था, इट इज़ देवी चंद्रगुप्तम. नेक्स्ट है भावभूति, अगेन इन्होंने भी बहुत इंपॉर्टेंट लिखा है उत्तर रामचरितम, जिसमें राम की लेटर लाइफ के बारे में डिस्कशन किया गया है एंड इट वाज रिटन इन 700 AD. देन भाषा उन्होंने लिखी है स्वप्न वासवदत्त एंड पंचरत्र उरुभंगा. उसके बाद हर्षवर्धन, उन्होंने 3 संस्कृत प्लेज लिखे थे, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. फर्स्ट है रत्नावली, इट इज़ अ लव स्टोरी बिटवीन द प्रिंसेस रत्नावली विच वॉज द डॉटर ऑफ किंग ऑफ सीलोन एंड किंग उदयन. उसके बाद है नागानंद, दैट्स अ स्टोरी ऑफ हाउ प्रिंस जिमूतवाहन गिव अप हिज ओन बॉडी टू स्टॉप अ सेक्रीफाइस ऑफ सर्पेंट्स टू द डिवाइन गरुड़. ये थीम्स आपको ध्यान रखनी है, क्वेश्चन में पूछा जाता है और आगे अगर नहीं पूछा गया है तो आगे भी पूछ सकते हैं. देन प्रियदर्शिका, दैट्स अ यूनियन ऑफ उदयन एंड द प्रियदर्शिका डॉटर ऑफ किंग द्रिधा वर्मन. तो ये जो 3 संस्कृत प्लेज हैं इट वॉज दे वर रिटन बाय द हर्षवर्धन. ये सारे इंपॉर्टेंट संस्कृत प्लेज हैं. अब हम देखते हैं और जो मेजर संस्कृत टेक्स्ट गिवन हैं वो हैं सेवरल बुक्स ऑन लॉ वर रिटन एंड कंपाइल्ड विच वर कॉल्ड धर्म सूत्रास. और बहुत इंपॉर्टेंट एक टेक्स्ट है मनुस्मृति, वो भी धर्मशास्त्र के नाम से जाना जाता है, विच डिफाइन द रोल ऑफ मैन एंड वुमेन इन सोसाइटी. मैन एंड वुमेन को सोसाइटी में किस तरीके से रहना है एंड इट वॉज रिटन एंड कंपाइल्ड ड्यूरिंग द 200 BC and 200 AD. उसके बाद है अर्थशास्त्र, जो इकोनॉमिक एंड सोशल कंडीशंस को कंसंट्रेट करता है मौर्यन एम्पायर के. उसके बाद लेटर कुषाण पीरियड में भी बहुत मेजर संस्कृत स्कॉलर्स को पैट्रोनेज मिली थी, जिसमें से एक है अश्वघोष, जिन्होंने बुद्ध चरित नाम की बुक लिखी थी जिसमें बुद्ध की बायोग्राफी को एलिसिडेट किया गया है. तो आपको ध्यान रखना है कि बुद्ध चरित वॉज रिटन बाय अश्वघोष. और अश्वघोष ने सौंदर नंद के नाम की भी एक बहुत बेस्ट एग्जाम्पल है पोएम्स का, ही ऑल्सो यूज टू राइट पोएम्स और सौंदर नंद जो है उनकी सबसे फेमस है. उसके बाद है
उस टाइम पर बहुत सारे साइंटिफिक टेक्स्ट भी लिखे गए थे, जिसमें से कुछ हैं चरक ने लिखी थी चरक संहिता विच इज़ अ बुक ऑन मेडिसिन, देन सुश्रुत ने लिखी थी सुश्रुत संहिता विच इज़ अ बुक ऑन सर्जरी, नेक्स्ट है माधव ने लिखी थी माधव निदान विच इज़ अ बुक ऑन पैथोलॉजी, देन वराह मेहर ने लिखी थी पंच सिद्धांतिका विच इज़ अ बुक ऑन एस्ट्रोलॉजी एंड ही ऑल्सो रोट बृहद संहिता. तो वराह मेहर ऑल्सो रोट बृहद संहिता विच इज़ a book on wide ranging subjects like planetary movement, geology, architecture, etc. Then Aryabhatta ne likhi thi Aryabhatiya which is a book on astronomy and mathematics, and Laghdacharya jo hai unhone book on astrology likhi thi. So maine aapke sare jitne bhi important Sanskrit text hain wo discuss kiye hain. So agar Sanskrit text se question aata hai to most probably aap isi se hi wo question pucha jayega, aap usko easily answer kar sakte hain. Ab badhte hain apne next question ki taraf. सो इसमें हमसे पूछा गया है कि विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर्स आर करेक्टली मैच्ड. सो फर्स्ट है मृच्छकटिकम शूद्रक, ये हमने अभी पढ़ा था शूद्रक हैज़ रिटन दी मृच्छकटिकम, सो ये वाला जो है करेक्टली मैच्ड पेयर है, फर्स्ट इज करेक्ट. देन है हमारा नेक्स्ट बुद्ध चरित वासुबंधु, थर्ड है मुद्रा राक्षस विशाखा दत्त. तो हमने अभी पढ़ा था कि विशाखा दत्त जो थे उन्होंने मुद्रा राक्षस लिखी थी, सो थर्ड जो है वो अगेन करेक्ट है. उसके बाद लास्ट है हर्ष चरित्र बाणभट्ट. तो हमने इसके बारे में नहीं पढ़ा है, लेकिन मैं आपको अभी एक टेक्निक शो करना चाहूँगी कि किस तरीके से आपने आपको नहीं भी पता होता सारे ऑप्शंस के बारे में, स्टिल आप जो है करेक्ट मार्क कर सकते हैं अपने आंसर को. सो वी नो अबाउट दी कि द फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट इज करेक्ट. सो फर्स्ट और थर्ड करेक्ट हैं तो उसके उससे क्या कर सकते हैं, हम सी को एलिमिनेट कर सकते हैं और डी ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं. सो नाउ वी आर रिमेन विद ए ऑप्शन एंड बी ऑप्शन. सो ए और बी ऑप्शन से हमें पता चला कि फोर्थ भी दोनों में है, सो फोर्थ इज ऑल्सो अ करेक्टली मैच्ड पेयर, मीन्स बाणभट्ट रोट दी हर्षचरित. नाउ वी आर रिमेन विद बुद्ध चरित एंड वासुबंधु. सो अभी हमने पढ़ा था कि जो अश्वघोष थे उन्होंने बुद्ध चरित लिखी थी, सो वासुबंधु और बुद्ध चरित वाला जो पेयर है वो इनकरेक्ट है. सो आर करेक्ट स्टेटमेंट्स आर फर्स्ट थ्री एंड फोर, सो आर आंसर इज ऑप्शन बी. सो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमें सारे ऑप्शन के बारे में नहीं पता था, स्टिल वी रीच टू द करेक्ट आंसर. तो यही टेक्निक आपको एग्जाम में भी यूज करनी है. ऑल राइट, नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन. सो इस क्वेश्चन में पूछा गया है विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्टली मैच्ड. सो हमारे पास आपको ध्यान देना है कि नॉट करेक्टली मैच्ड यानी इनकरेक्टली मैच्ड पेयर के बारे में पूछा गया है. सो यहाँ पर प्रोमिनेंट इंडियन राइटर्स का नाम दिया है और दूसरी तरफ लैंग्वेजेस का नाम दिया है, राइटर्स कौन सी लैंग्वेज के थे. सो फर्स्ट है राजा राव एंड तेलुगु, सेकेंड है गोविंद त्र्यंबक देशपांडे एंड मराठी, थर्ड है सुब्रमण्यम भारती एंड तमिल, एंड फोर्थ है उमा शंकर जोशी एंड गुजराती. यहाँ पर आपको ध्यान देना है क्योंकि कुछ बुक्स में मिसप्रिंट है, यहाँ पर तारा शंकर जोशी लिखा हुआ है बट करेक्ट इज उमा शंकर जोशी एंड गुजराती. सो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी दैट इज सॉरी इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए दैट इज राजा राव एंड तेलुगु, बिकॉज राजा राव वॉज द मेजर राइटर ऑफ इंग्लिश, ही यूज टू राइट इन इंग्लिश लैंग्वेज. अब आप सोचेंगे कि इतने सारे इंडियन राइटर्स हैं तो हमें कैसे याद रहेगा, कितने सारे हमें राइटर्स को याद रखना है, किन किन राइटर्स को हमें पढ़ना है, ये हमें कैसे फिगर आउट करना है. लेकिन ये इनसाइट मैं आपको देना चाहूँगी कि दिस क्वेश्चन केम इन द प्रिलिम्स ऑफ 2006. ऑल राइट, 2006 में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था और राजा राव नाम के जो राइटर हैं ही डाइड इन दैट ईयर, सो ही वॉज इन न्यूज़ इन दैट ईयर और करंट अफेयर्स से बेस्ड ही ये वाला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है और इसीलिए जो है हमें पता है कि राजा राव इंग्लिश के थे, तो उसी से ही हम जो है इसका आंसर दे सकते हैं. तो इसलिए मैं ये हमारी लर्निंग है कि हमें सिर्फ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं सिर्फ हमें उनको ही ध्यान नहीं रखना है, उनसे हमें लर्निंग्स भी लेनी है. जैसे ये वाला क्वेश्चन जो है करंट अफेयर्स बेस्ड है, तो ऐसे ही अभी प्रेजेंट टाइम में जो भी राइटर्स हैं या फिर कोई भी लिटरेचर से रिलेटेड हमारे पास न्यूज आती है तो उस पर हमें ध्यान देना है क्योंकि यूपीएससी उससे क्वेश्चन पूछ सकती है. नाउ लेट्स नो मोर अबाउट दीज राइटर्स. सो राजा राव वॉज अ प्रोमिनेंट इंडियन राइटर इन इंग्लिश लैंग्वेज. उनके फेमस वर्क्स हैं कंठापुरा, द सर्पेंट एंड द रोप, द कैट एंड द शेक्सपियर एंड द कॉमरेड किरिलोव. उसके बाद हैं गोविंद त्र्यंबक देशपांडे, वो मराठी प्ले राइटर हैं
एंड ही इज़ फ्रॉम द महाराष्ट्र इंडिया, जिनको गोपू या फिर जीपीडी नाम से भी जाना जाता है, और उनको महाराष्ट्र स्टेट अवार्ड मिला था इन 1977 में. उनको संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रेस्टीजियस अवार्ड है, वो भी उनको मिला था 1996 में. और उनके कलेक्शन ऑफ एसेज हैं ऑन कल्चर एंड पॉलिटिक्स, साथ में डायलेक्टिक्स ऑफ डिफीट, प्रॉब्लम्स ऑफ कल्चर इन पोस्ट कॉलोनियल इंडिया, ये भी पब्लिश किया गया था 2006 में. सो अगेन ये भी न्यूज़ था, गोविंद त्रियंबक देशपांडे जो थे वो भी न्यूज़ में थे, और इसीलिए ही इस क्वेश्चन में इनको मेंशन किया गया है. उसके अलावा है चिन्न स्वामी सुब्रमण्यम भारती, सो ही इज़ ऑल्सो नोन एज भारतियार, ही इज़ अ तमिल राइटर एंड पोएट और पॉपुलरली नोन एज महाकवि भारती. और इनके बहुत सारे जो फायरी सॉन्ग्स हैं, पेट्रियोटिज्म के सॉन्ग्स हैं, उनको इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में यूज़ किया गया था. और इनका जो तमिल लिटरेचर पर इन्फ्लुएंस है बहुत ज़्यादा फिनोमिनल है, इन्होंने तमिल लिटरेचर में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है. उसके बाद आते हैं उमाशंकर जेठालाल जोशी, ही इज़ अ पोएट स्कॉलर एंड राइटर, और इनको 1967 में जननपीठ अवार्ड भी मिला था फॉर हिज कॉन्ट्रीब्यूशन टू द इंडियन लिटरेचर, स्पेशली गुजराती लिटरेचर. नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें मैश करना है. लिस्ट वन में हमारे पास बुक्स दी हुई हैं और लिस्ट सेकंड में ऑथर्स के नाम दिए हुए हैं, और हमें उन्हें करेक्टली मैश करना है. सो फर्स्ट बुक इज़ इन कस्टडी, सेकंड सी ऑफ पॉपीज, थर्ड आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन, एंड फोर्थ इज़ अनअकस्टम्ड अर्थ. इधर ऑथर्स के नाम है अमर्त्य सेन, अमिताभ घोष, अनीता देसाई एंड झुम्पा लहरी. सो इन कस्टडी नाम की जो बुक है दैट वॉज रिटन बाय अनीता देसाई. उसके बाद सी ऑफ पॉपीज जो बुक है दैट इज़ रिटन बाय अमिताभ घोष. थर्ड है द आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन, दैट इज़ रिटन बाय अमर्त्य सेन. एंड फोर्थ इज अनअकस्टम्ड अर्थ, दैट इज़ रिटन बाय झुम्पा लहरी. सो फर्स्ट इज मैच टू थ्री, बी इज मैच टू टू. सो इस तरीके से आर आंसर इज ऑप्शन सी, दैट इज 3-2-1-4. सो अब आप ये सोचेंगे कि लाइक इतनी सारी बुक्स हैं, अगेन इतने सारे ऑथर्स हैं, तो हमें कौन कौन सी बुक्स हैं, कौन कौन से ऑथर्स हैं, हमें वो पढ़ने हैं. तो अगेन मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसमें से कुछ जो बुक्स हैं वो उस टाइम पर न्यूज़ में थी. सो ये वाला जो क्वेश्चन है वो 2009 में आया है. सो 2009 में अनअकस्टम्ड अर्थ जो है, सो उसको झुम्पा लहरी जो हैं उनको पुलित्सर प्राइज विनिंग ऑथर हैं वो. तो ये वाली जो बुक है इट वॉज पब्लिश्ड इन 2008. सो 2009 में वाला क्वेश्चन पूछा गया है. सो दिस बुक वॉज इन न्यूज़ इन दैट ईयर. साथ में सी ऑफ पॉपीज जो है दैट वॉज ऑल्सो शॉर्टलिस्टेड फॉर द मैन बुकर प्राइज इन 2008. सो अगेन ये वाली बुक भी उस टाइम पर न्यूज़ में थी. सो दीज टू बुक्स वर इन द न्यूज़ एट दैट टाइम, दैट्स वाई दिस क्वेश्चन हैज़ बीन आस्क्ड. तो आपको अगेन मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि न्यूज़ में जो भी बुक्स राइटर्स हैं उन सभी पर आपको ध्यान देना है, क्योंकि उनकी प्रॉबिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है एग्जाम में आने की. अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ. सो ये क्वेश्चन जो है असर्शन रीजन टाइप है, और हमें बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर है इन कोट्स के बेसिस पे. सो असर्शन दिया हुआ है हमें, द अहम एंड पुरम पोएम्स ऑफ द पदिनेन किलु कनंकु ग्रुप फॉर्म्ड अ कंटिन्यूएशन ऑफ द संगम कॉम्पोजिशन. और रीजन दिया गया है, देवर इंक्लूडेड अंडर द पोस्ट संगम वर्क्स एज अगेंस्ट द संगम वर्क्स प्रॉपर. तो अहम एंड पुरम जो थे दैट आर टाइप ऑफ संगम वर्क्स, और पोस्ट संगम वर्क्स नहीं है, दीज आर दी मेन संगम वर्क्स. दैट्स वाई हमारा जो फर्स्ट असर्शन स्टेटमेंट है वो तो करेक्ट है, बिकॉज दीज वर फॉर्म्ड इन द कंटिन्यूएशन ऑफ संगम कॉम्पोजिशन. बट जो रीजन वाला स्टेटमेंट है कि ये पोस्ट संगम वर्क्स थे, इट इज़ अ इनकरेक्ट स्टेटमेंट. दैट्स वाई आर आंसर इज ए इज ट्रू बट आर इज फॉल्स. सो सी इज द आंसर हेयर. सो तमिल लिटरेचर को ही संगम लिटरेचर के नाम से भी जाना जाता है, एंड संगम का मतलब क्या है, फ्रैटर्निटी. एंड दिस लिटरेचर वॉज वेरी पॉपुलर अमंगस्ट द मासेस, और इसमें करीब 2381 पोएम्स का कलेक्शन है. तो आप उससे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बहुत ज़्यादा वाइड लिटरेचर है एंड फेमस भी है. और 300 बीसी से लेकर 300 एडी के बीच में दिस लिटरेचर वॉज सो पॉपुलर कि उस टाइम पीरियड को संगम पीरियड के नाम से ही जाना जाने लग गया. और इसमें दो मेजर स्कूल्स हैं, फर्स्ट है अहम एंड अगम, जो कि इनर फील्ड है जिसमें ह्यूमन आस्पेक्ट्स के एब्स्ट्रैक्ट डिस्कशन किया गया है, लाइक लव एंड सेक्शुअलिटी एक्सेट्रा. और जो पुरम है वो आउटर फील्ड है, और इसमें ह्यूमन के एक्सपीरियंस के बारे में डिस्कस किया गया है, लाइक सोशल लाइफ, एथिक्स, कस्टम्स एंड एक्सेट्रा. सो दिस वाज ऑल अबाउट इट, संगम लिटरेचर जो हमसे इस क्वेश्चन में पूछा गया था. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन.
So question is, which one of the following pairs is not correctly matched? Again, incorrectly matched question पूछा गया है इसमें, और 2000 में आया है ये वाला question. So first है भक्ति इतिहास बादल सरकार, second है सीता स्वयंवर विष्णुदास भावे, third है ययाति गिरीश कानाड, and fourth है गिद्धा जब्बार पटेल. So इसका answer है गिद्धा जब्बार पटेल, because गिद्धा was written by विजय तेंदुलकर and not by जब्बार पटेल. That's why D is the incorrect option. But again, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि these things were in news at that time, इसीलिए इस पर question पूछा गया है, because जो गिरीश कर्नाड हैं उनको 1998 में जो है जननपीठ अवार्ड भी मिला था और कालिदास सम्मान भी मिला था. तो इससे गिरीश कर्नाड जो है उस टाइम पर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थे, एंड आई बैट कि जब्बार पटेल भी उस टाइम पर न्यूज़ में होंगे या फिर उसके बारे में कुछ आया होगा, उसी से ही ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है. अगेन इससे कन्फर्म होता है कि करंट अफेयर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन. Who of the following is the author of a collection of poems called Golden Threshold? And this question came in the prelims of 2009. And हमारे पास options हैं अरुणा आसफ अली, एनी बेसेंट, सरोजनी नायडू and विजय लक्ष्मी पंडित. So these four personalities are very very famous. इनके जो भी works हैं, literature है, वो सब important है, आपको सब पढ़नी है. जितने भी famous personalities हैं, उन्होंने जो भी books लिखी हैं, वो सारी important हैं exam point of view से, तो आपको सारी पढ़नी है. So Golden Threshold जो है, it was written by Sarojini Naidu. That's why our answer is option C. Now let's know more about the written works of these personalities. So Aruna Asaf Ali jo hai, unhone likhi hai Ideas of a Nation, The Resurgence of Indian Women, Private Face of a Public Person, A Study of Jawaharlal Nehru, Aruna Asaf Ali, A Profile. देन एनी बेसेंट है, इन्होंने भी बहुत सारी बुक्स लिखी हैं, जिसमें से कुछ फेमस हैं द एंशियंट विजडम, माई पाथ टू एथिज्म, द पाथ ऑफ डिसाइपलशिप. सरोजनी नायडू, जिनके बारे में क्वेश्चन में पूछा गया है, इनकी फेमस बुक हैं द गोल्डन थ्रैश होल्ड, द बर्ड ऑफ टाइम एंड द ब्रोकन विंग. उसके बाद हैं विजय लक्ष्मी पंडित, इनकी फेमस बुक्स हैं प्रिजन डेज एंड द स्कोप ऑफ हैप्पीनेस. तो ये सारी बुक्स आपको ध्यान रखनी है. इनके अलावा और भी जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, उन्होंने कौन कौन सी बुक्स लिखी हैं, वो भी आपको पढ़नी है, वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन. So the question is, with reference to the cultural history of India, the memorizing of chronicles, dynastic histories and epic tales was the profession of who of the following? तो इनमें से कौन सा कीवर्ड, कौन सा श्रामन, परिव्राजक, अग्रहारिका, मगध, तो इनमें से किसका काम था chronicles, dynastic histories and epic tales को memorize करना. तो ये question जो है वो keyword से है, यानी जो medieval history या ancient history है, इसमें NCERTs में बहुत सारे keywords given हैं. और keywords मतलब कि जैसे ये words जो हैं उस time पर और अलग languages use की जाती थी, तो इस person के लिए या फिर इस profession के लिए ये वाला word use किया जाता था. तो ये UPSC का बहुत ही ज़्यादा favorite topic है. UPSC इससे almost हर year एक question तो ज़रूर पूछ है. तो जितने भी कीवर्ड हैं लिटरेचर से रिलेटेड, इवन अदर चीजों से भी रिलेटेड, वो सब आपको ध्यान रहने चाहिए. सो मेमोराइजिंग ऑफ क्रॉनिकल्स, डायनेस्टिक हिस्ट्रीज एंड एपिक टेल्स का जो प्रोफेशन था, दैट वाज द नोन एज मगध. सो डी इज द आंसर हियर. नाउ लेट्स नो मोर अबाउट द मीनिंग्स ऑफ दीज वर्ड्स. सो श्रामन जो था, ही वॉज द सीकर, वन हु परफॉर्म्स एक्ट्स ऑफ ऑस्टेरिटी एंड एस्केटिक. उसके बाद परिव्राज जो है वो वॉन्डरिंग रिक्लूज हुआ करता था. अग्रहारिका जो है, ही इट इज़ रिलेटेड टू द लैंड ग्रैंड्स गिवन टू ब्राह्मण्स. एंड मगध जो था, ही इज़ एसोसिएटेड विद मेमोराइजिंग ऑफ क्रॉनिकल्स, डायनेस्टिक हिस्ट्रीज एंड एपिक टेल्स. तो इससे आपको ये पता चलता है कि जितने भी की वर्ड्स दिए होते हैं स्पेशली NCERTs में, वो सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आपको सारे याद रखने हैं. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन. So the question is, the term apabhramsa was used in medieval Sanskrit text to denote. तो apabhramsa जो है वो medieval Sanskrit text में ये term use किया गया है. तो इसका मतलब क्या है? हमारे पास options हैं outcast among the Rajputs, deviations from Vedic rituals, early forms of some of the modern Indian languages and non-Sanskrit verse meters. So apabhramsa जो है, it's a टाइप ऑफ अ मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज, यानी जो प्राकृत लैंग्वेज हुआ करती थी
उसी को ही डेवलप होते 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 एक लैंग्वेज डेवलप हुई विच इज़ अपभ्रंशा एंड इट इज़ मेनली फाउंड इन द लोकल टेक्स्ट एंड फोक लिटरेचर. सो अपभ्रंशा इज अ टाइप ऑफ मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज, दैट्स व्हाई सी इज द आंसर हेयर. और ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो नितिन सिंघानिया वाली बुक में दी हुई है, वो बुक आपके लिए इंपॉर्टेंट है. उसमें से आपको जो भी मैं आपको बताती हूँ कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है वो सब आपको कवर करनी ही है. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन. सो दिस क्वेश्चन केम इन द प्रीलिम्स ऑफ 2014 और इस क्वेश्चन में हमारे पास तीन लैंग्वेज दी हुई हैं और हमसे पूछा गया है कि विच ऑफ देम हैव बीन डिक्लेयर्ड एज अ क्लासिकल लैंग्वेजेस बाय द गवर्नमेंट. सो जो गवर्नमेंट है उसने कई लैंग्वेजेस को क्लासिकल लैंग्वेजेस की तरह डिक्लेयर किया हुआ है और हमसे पूछा गया है कि इनमें से वो कौन सी लैंग्वेजेस हैं. सो फर्स्ट है गुजराती, सेकेंड है कन्नड़ एंड थर्ड है तेलुगु. सो जो क्लासिकल लैंग्वेजेस हैं वो गुजराती उनमें से नहीं है, कन्नड़ है एंड तेलुगु भी है. दैट्स वाई आर आंसर इज 2 and 3 ओनली, दैट इज ऑप्शन सी. नाउ लेट्स नो मोर अबाउट द क्लासिकल लैंग्वेजेस. सो 2004 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये डिक्लेयर किया कि अगर कुछ लैंग्वेजेस जो हैं सर्टेन रिक्वायरमेंट्स को मीट करती हैं तो दो शुड बी डिक्लेयर्ड एज क्लासिकल लैंग्वेजेस. सो अभी तक जो है 6 लैंग्वेजेस को क्लासिकल लैंग्वेज डिक्लेयर किया गया है, जो है तमिल, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम एंड उड़िया. तो गुजराती इनमें से नहीं है जो कि क्वेश्चन में पूछी गई थी. दैट्स वाई ये जो 6 लैंग्वेज हैं क्लासिकल लैंग्वेजेस, ये सब आपको ध्यान रखनी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं. इनके साथ साथ जो ऑफिशियल शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं वो भी आपको ध्यान रखनी है, एंड दोज ऑल आर गिवन इन द बुक ऑफ नितिन सिंघानिया. तो ये सब आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है. एंड गाइज, दैट वॉज इट फॉर टुडेज वीडियो. यहाँ पे हमने जितने भी क्वेश्चन लिटरेचर से आए हैं पास्ट 23 ईयर्स में, उन सबको डिस्कस किया है. एंड आई होप आपको समझ आ गया होगा कि आपको किस अप्रोच से जो है लिटरेचर पढ़नी है फॉर द आर्ट एंड कल्चर फॉर द प्रिलिम्स एग्जामिनेशन. ऑल राइट, सो थैंक यू सो मच एंड आई होप वी आर हेल्पिंग यू इन द प्रिपरेशन ऑफ द UPSC एग्जाम. एंड फॉर मोर सच वीडियोज़ यू कैन सब्सक्राइब टू आर टेलीग्राम चैनल, और अगर आपको कोई क्वेरी है तो यू कैन मेल अस एट hello@civilstep.com. अगला जो लेक्चर है उसमें हम आगे के टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे. टिल देन गुड लक फॉर योर स्टडीज़. बाय बाय.